ओ ये क्या, यहाँ पे देखो, यहाँ पे तो सिट्टू बिट्टू बैठे हुए हैं। वाओ, यहाँ पे ये देखो एक पेड़ है और यहाँ पे ये फल है। चलो आज सिट्टू बिट्टू को सिट्टू बिट्टू के मामा के यहाँ ले चलेंगे। चलो सिट्टू बिट्टू तुम दोनों को आज हम रिक्शे पे ले चलेंगे। चलो हम रिक्शा लेके आते हैं। ये देखो हम दो रिक्शा ले आए हैं, एक येलो कलर का रिक्शा है और एक ये ब्लू कलर का रिक्शा है। वाओ ये कितना अच्छा रिक्शा है। ये देखो यहाँ तो एक ड्राइवर भी बैठा है इस रिक्शे को चलाने के लिए और यहाँ भी एक ड्राइवर है। चलो एक पे सिट्टू बैठेगा और एक पे बिट्टू बैठेगा। चलो हम सिट्टू बिट्टू को इसके ऊपर बिठा देते हैं। चलो आ जाओ सिट्टू, तुम इस पे बैठो और बिट्टू को हम इस वाले पे बिठाएंगे। चलो बिट्टू तुम इस पे बैठो और ये हमने सिट्टू बिट्टू को इसके ऊपर बिठा दिया है। चलो सिट्टू बिट्टू अब हम तुम्हारे मामा जी के यहाँ चलेंगे। चलो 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 चलो। अरे ये क्या, ये देखो रास्ते में तो यहाँ पे एक ऑटो पलटा हुआ है। चलो इसको हटाएंगे और उसके बाद हम सिट्टू बिट्टू के उसके मामा के यहाँ ले चलेंगे। चलो हम इस ऑटो को हटाते हैं। चलो जेसीबी मंगवाते हैं। ये देखो हम जेसीबी लेके आ गए हैं। चलो ये जेसीबी इस ऑटो को हटाएगा और उसके बाद हम सिट्टू बिट्टू को उसके मामा के यहाँ ले चलेंगे। चलो पहले तुम दोनों पीछे हो जाओ, नहीं तो तुम्हें चोट लग जाएगा। चलो जेसीबी से इस ऑटो को उठाते हैं। चलो जेसीबी अपने काम पर लग जाओ तुम। अरे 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 ये क्या, अरे ये देखो हमने इस ऑटो को सीधा कर दिया है। थैंक यू जेसीबी, तुमने इस ऑटो को सीधा कर दिया है। चलो अब इसको लेके चलो। जेसीबी अब इसको लेके चलेगा। चलो हटा दो तुम इसको। और ये देखो ये तो इसको इधर ले आया। चलो थैंक यू जेसीबी रास्ता खाली करने के लिए। अब चलो सिट्टू बिट्टू को सिट्टू बिट्टू के मामा के यहाँ ले चलते हैं। चलो आओ सिट्टू बिट्टू। और ये देखो सिट्टू बिट्टू तो अपने मामा के यहाँ पहुँच गए हैं। यहाँ और ये तो रिक्शा गिर गया है। चलो इसको साइड करते हैं और सिट्टू बिट्टू को उठाते हैं। अरे ओ नो सिट्टू बिट्टू तुम तो गिर गए हो। ये देखो ये अपने मामा के यहाँ आ गए हैं। चलो मामा जी के पास। ये देखो सिट्टू बिट्टू के ये मामा हैं। वाह सिट्टू बिट्टू के मामा का घर देखो यहाँ पर। और ये देखो सिट्टू बिट्टू के कज़न है ये देखो ये तो कुर्सी पे बैठा हुआ है नंगा पुंगा, कितना बड़ा है ये देखो ये इसके मामा जी हैं। ये देखो इसके मामा जी तो ये बिल्ले हैं। और यहाँ पे क्या है चलो देखते हैं। ओ ये देखो एक डक बैठा हुआ है इस टब के अंदर। वाह ये येलो कलर का डक कितना अच्छा लग रहा है। और इस डक के पीठ पे देखो एक बच्चा भी है। वाह और ये क्या, यहाँ पे देखो एक गाय है और इस गाय का ये लगता है ये क्या है, ये तो गाय का घर लग रहा है। और यहाँ पे ये देखो एक पिंक कलर का भी घर है, ये ऊँट का घर लगता है। वाह ये कितना प्यारा ऊँट है। वाह और क्या है चलो देखते हैं सिट्टू बिट्टू के मामा जी के पास। ये क्या, ये देखो एक लाल कलर की ट्रैक्टर भी है। वाह ये तो चलती भी है। ये देखो चलो अब देखते हैं और क्या क्या है इनके यहाँ। वाह अरे ये देखो ये डोरेमोन तो यहाँ पलट गया है। चलो इस डोरेमोन की हम मदद करेंगे। चलो डोरेमोन को हम उठाते हैं। चलो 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 उठ जाओ। अरे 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 ये क्या, ये देखो ये तो बहुत खुश हुआ है। चलो डोरेमोन तुम यहाँ खड़े हो जाओ। वाह और क्या है इनके पास। ओ ये देखो यहाँ पे तो एक पिंजरे में एक ये चीता है। इस चीते को ये देखो। वाह ये कितना अच्छा लग रहा है ये चीता इस पिंजरे के अंदर। वाह ये देखो और क्या है यहाँ पर चलो देखते हैं। और ये क्या, ये देखो एक बड़ा सा हाथी, इस हाथी के कान कितने बड़े हैं। वाह ये देखो ये हाथी। चलो इस हाथी के ऊपर सिट्टू बिट्टू को बिठा के घुमाते हैं। चलो सिट्टू बिट्टू को लेके आते हैं। आ जाओ सिट्टू बिट्टू तुम्हें हाथी के ऊपर घुमाएंगे। चलो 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 बैठ जाओ। अरे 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 ये तो हाथी चलने लगा। अरे अरे ये देखो चलो चलो हाथी राजा चलो चलो। वाह ये देखो ये कितना प्यारा लग रहा है। चलो सिट्टू तुम उतर जाओ। वाह ये देखो ये कितना अच्छा लग रहा है ये घर। वो ये देखो यहाँ पर देखो बब्बर शेर ने एक भालू को अपने नीचे दबा दिया है। ये इस बब्बर शेर तो इस भालू को खा जाएगा। चलो हम इसको बचाते हैं। ओ नो ये देखो इसने दबा रखा है अपने पैरों से इस बब्बर शेर ने। चलो आज इस बब्बर शेर की इस स्पाइडरमैन से पिटाई करवाएंगे तब ये सुधरेगा। चलो इसकी पिटाई करवाते हैं। चलो स्पाइडरमैन तुम इसको मारो, ये बहुत बदमाश हो गया है। चलो चलो चलो। ओ मार गिराया इसको तो। और चलो इस भालू को हम उठाते हैं। अरे अरे उठ जाओ तुम भालू राजा। ये देखो ये भालू उठ गया। चलो तुम इधर छुप जाओ पेड़ के पीछे, नहीं तो ये तुम्हें खा जाएगा फिर से। चलो यहीं रहना तुम। ये देखो इस बब्बर शेर की तो अच्छी पिटाई हो गई है। चलो बब्बर शेर तुम इधर अब बैठ जाओ चुपचाप। और ये क्या, यहाँ पे देखो एक मॉन्स्टर ट्रक है। वाह ये मॉन्स्टर ट्रक तो कितना अच्छा लग रहा है, ये कितना बड़ा है। ये देखो ये मॉन्स्टर ट्रक नहीं, ये तो मॉन्स्टर बाइक है। ओ नो ये देखो इसके चार टायर हैं। वाह ये देखो
और ये क्या, यहाँ पर देखो एक रेलगाड़ी है, ये तो बिना डिब्बे का रेलगाड़ी है, इसका तो बस इंजन है। वाह, ये देखो ये कितना बड़ा है। और क्या है यहाँ पे, ये देखो एक हेलीकॉप्टर भी है। वाह, ये देखो ये हेलीकॉप्टर तो चलता भी है। वाह, चलो बाय बाय।